रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त अहबाब खैर वफ़िया से होंगे। मेरा दोस्त मैं ना आज आपको 10 बकरियाँ मक्खी चीनी दिखा रहा हूँ। एक इसमें ब्रीडर है और 9 जो है ना इसमें बकरियाँ हैं जो और प्योर मक्खी चीनी में है। माशाल्लाह खट्टे कलर में आ रही है और माशाल्लाह बनने वाली चीज़ है। चला फिरा के भी आप दोस्तों को दिखाता हूँ। वीडियो मेरी पूरी देखनी है, वीडियो को स्किप नहीं करना। इंशाल्लाह आपको सारी मालूमात इसी वीडियो के अंदर मिलने वाली। ठीक है मेरा दोस्त, माशाल्लाह एक से बढ़कर एक चीज़ है और बनने वाली चीज़ है सारी की सारी। माशाल्लाह खट्टे कलर में एक इसमें ब्रीडर है, माशाल्लाह ये वाला ब्रीडर है। बाकी 9 जो है ना बकरियां हैं माशाल्लाह खट्टे कलर में बनने वाली चीज़। माशाल्लाह इसकी उम्र जो है ना और माशाल्लाह 8 महीने से लेकर 10 महीने तक इसकी उम्र है। माशाल्लाह इसका वज़न जो है माशाल्लाह और 32, 33, 35 केजी इसका ज़िंदा वज़न है माशाल्लाह। ठीक है मेरा दोस्त, माशाल्लाह जिस भाई को भी चाहिए और जल्द से जल्द रब्ता करेंगे इंशाल्लाह ये बकरियां आपको मिल जाएंगी माशाल्लाह। आप मेरा नंबर स्क्रीन के ऊपर आप दोस्तों को नज़र आ रहा है, कॉल व्हाट्सअप इसी नंबर पे। आज दोस्तों को बकरियां अगर मक्खी चीनी प्रेग्नेंट चाहिए वो भी मिल जाएंगी, अगर मक्खी चीनी बच्चों वाली चाहिए वो भी मिल जाएंगी, अगर 2024 की कुर्बानी के लिए बकरे चाहिए वो भी मिल जाएंगे। माशाल्लाह हर किस्म के जानवर अबू बकर गोड फार्म से 24 घंटे अवेलेबल होते हैं माशाल्लाह। और माशाल्लाह आए हमारे फार्म का विज़िट करें। आप जिस क्वालिटी के भी जानवर चाहिए, जिस कैटेगरी के भी जानवर चाहिए आप दोस्तों को मिल जाएंगे माशाल्लाह। ये टोटल 10 का सेट है, एक इसमें बकरा है, 9 जो है ना बकरियां हैं। रेट एक ही होगा, कमी पेशी बिल्कुल नहीं होगी माशाल्लाह। मेरे आए हमारे फार्म का विज़िट करें आप, और दूसरे फार्म भी चेक किया करें, अबू बकर गोड फार्म भी चेक किया करें। आपको जहां से मुनासिब मिले वहां से ख़रीद कर लिया करें माशाल्लाह। हमारे फार्म का 5 से 4 हज़ार का फ़र्क लाजमी आपको मालूम होगा कि 5 से 4 हज़ार का फ़र्क होगा। ठीक है मेरा दोस्त, माशाल्लाह ये टोटल 10 का सेट है, बहुत खूबसूरत बनने वाली चीज़ और एक से बढ़कर एक चीज़ है। ये वैक्सीन शुदा जानवर है। ठीक है मेरा दोस्त, ये जहाँ भी रखना चाहें तो ये कामयाब तरीन नस्ल है। वो गर्मी सर्दी भी बर्दाश्त करती है माशाल्लाह। ये बच्चे 2 से 3 बच्चे देती है माशाल्लाह। ये गर्मी सर्दी बर्दाश्त करती है और दूध भी अच्छा खासा दूध देती है। ठीक है मेरा दोस्त, माशाल्लाह ये चलते फिरती आप चेक कर लें। टोटल 10 का सेट है और वैक्सीन शुदा जानवर है। आपके लिए वैक्सीन का कोई प्रॉब्लम नहीं है, जहाँ भी रखना चाहें तो ये कामयाब तरीन नस्ल है माशाल्लाह। ये हर चीज़ बर्दाश्त करती है और माशाल्लाह ये बकरा भी चेक कर लें, ये वाला बकरा है। बाकी 9 जो है ना बकरियां हैं। ठीक है मेरा दोस्त, अभी तक खीरी है और 8 महीने से लेकर 10 महीने इसकी उम्र है माशाल्लाह। और ज़िंदा वज़न जो है ना 32, 33, 35 केजी इसका ज़िंदा वज़न है माशाल्लाह। आप अभी तक सारी की सारी खीरी है और ऐब नुक्स पाक साफ़ जानवर है। अगर इसमें कम भी चाहिए आप दोस्तों को मिल जाएगी, अगर इस तो ज़्यादा भी चाहिए आप दोस्तों को वो भी मिल जाएगी। ठीक है मेरा दोस्त, माशाल्लाह मेरी वीडियो पूरी देखनी है, वीडियो को स्किप नहीं करना माशाल्लाह। रेट सुनते हैं आप दिल खुश हो जाएगा। ठीक है मेरा दोस्त, माशाल्लाह तो टोटल 10 का सेट है और वैक्सीन शुदा जानवर है। आपको जिस क्वालिटी के भी जानवर चाहिए, जिस कैटेगरी के भी जानवर चाहिए आप दोस्तों को अबू बकर गोड फार्म का विज़िट करना पड़ेगा। फिर जहाँ से भी जानवर आपको मुनासिब मिले वहाँ से ख़रीद कर लिया करें। बाकी मेरे पास बकरियाँ, बीतल, अबलग, शेरा प्रिंट और मक्खी चीनी, राजनपुरी बच्चों वाली हर किस्म के जानवर अबू बकर गोड फार्म से 24 घंटे अवेलेबल है। ठीक है मेरा दोस्त, आप रब्ता करके आएँ, जिस तरह के भी जानवर चाहिए मिल जाएंगे। भेड़ें भी होती है, मुंदरे भी होते हैं और माशाल्लाह आप कोई दोस्त कहते हैं हम जो है ना मंडियों पे ख़रीद करना चाहते हैं, हम मंडी क्या वार पे लगती है, हर रोज़ की मंडी होती है भाई जहाँ। और मेन देरा गाजी खां में जो मंडी होती है और बुध हफ्ते वाले दिन होती है। बाकी जो है ना और कोई आध घंटे के रास्ते पर है, कोई घंटे के रास्ते पर है, बाकी मंडी वहाँ पे रोज़ की मंडी होती है। ठीक है मेरा दोस्त, माशाल्लाह जो दो मंडियाँ होती हैं मेन देरा गाजी खां में और माशाल्लाह मना आपको आप रब्ता करके इंशाल्लाह आपको मुनासिब ख़रीद करा देंगे। और हमारा 300 रुपया जानवर का इनाम होगा, आपकी सोच से भी मुनासिब 5-4 हज़ार करा देंगे और माशाल्लाह ऐब नुक्स वाला जानवर भी नहीं लेने देंगे। अगर मंडियों पे ख़रीद करते हो माशाल्लाह आप पेमेंट बिल्कुल ना लेके आएँ, हमारे पैसे से ख़रीदारी करें। जब ख़रीदारी मुकम्मल हो जाए फिर पेमेंट अकाउंट में करा दें माशाल्लाह। टोटल 10 का सेट है। मेरा नंबर स्क्रीन के ऊपर आप दोस्तों को नज़र आ रहा है,
कॉल व्हाट्सअप इसी नंबर पे आप दोस्तों को पहले लाइव जानवर दिखाऊंगा और फिर पेमेंट आप दोस्तों को बैंक अकाउंट में करनी पड़ेगी, फिर मैं यहाँ से कार्गो करूँगा। माशाल्लाह कार्गो भी आल पाकिस्तान में मौजूद है। मैं तो आप दोस्तों को ये पैगाम देना चाहता हूँ, एक बार खुद आएँ फिर जो है ना कार्गो मंगाते रहें। ठीक है मेरा दोस्त। माशाल्लाह अगर किसी मजबूरी से वजह से नहीं आ सकते, कार्गो भी आल पाकिस्तान में मौजूद है। अगर इस तो कम भी चाहिए आप दोस्तों को मिल जाएगी, अगर इस तो ज़्यादा भी चाहिए आप दोस्तों को मिल जाएगी। ठीक है मेरा दोस्त। माशाल्लाह ये टोटल 10 का सेट है। इसका रेट जो आप दोस्तों को देने वाला हूँ ये आपको 25,000 के हिसाब से मिलेगी। ठीक है मेरा दोस्त। माशाल्लाह ये आपको 25,000 के हिसाब से कोई भी नहीं देगा। और दूसरे फॉर्म भी चेक किया करें, अबू बकर गोल्ड फॉर्म भी चेक किया करें माशाल्लाह, और जिस मुनासिब आपसे मिले वहाँ से ख़रीद कर लिया करें। ठीक है मेरा दोस्त। माशाल्लाह और 25,000 के हिसाब से आपको कोई भी नहीं देगा। माशाल्लाह ये टोटल जो है ना 10 का सेट है। ठीक है मेरा दोस्त। इसका वज़न जो है ना 32, 33, 35 kg है। और माशाल्लाह इसकी उम्र जो है ना 8 महीने से लेकर 10 महीने तक है। ठीक है मेरा दोस्त। माशाल्लाह ये दोस्तों को भूखे जानवरों की वीडियो दिखा रहा हूँ, अभी तक चारा वगैरह नहीं डाला। माशाल्लाह ये एक से बढ़कर एक चीज़ खट्टे कलर में आ रही है, सारी की सारी 9 बकरियाँ और 1 बकरा। ठीक है मेरा दोस्त। माशाल्लाह मैं आपको अच्छी वीडियो बना के दिखाई होगी। इस वीडियो में ज़्यादा चाहते हैं अगली वीडियो में जल्द मिलते हैं। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।